है बेटा कुछ नहीं बोला सुतेगा ने जान के सब चाल है उसका मुँह तेरा छान नहीं रहता ले मुँह तेरा छान नहीं रहता है मुँह तेरा छान तो नहीं रहता है ए बेटा नौटंकी सीरियस हो गया ए बेटा नौटंकी हम लोग इतना मत लगाता रे मलेच आवाज नहीं निकला सब सुतने का डर का का करना कुछ नाटक सुतेगा ना रे बच्चा 10 बज गया रात चर निशाचर ए कुत्ता जान के वो नोच रहा खुजली दिखा रहा कि हम साफ कर रहे अभी नहीं सुतेंगे ए मिठू मैं वो करती ए मिठू मिठू क्या कर रहा कुत्ता है रे ए मिठू मिठू ए कहाँ भागेंगे मिठू ए बॉस अब बाप रे बाप अभी